आज मेरे पास आया हुआ है BS6 क्लासिक। इसमें प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी कुछ किलोमीटर चलने के बाद इसके बैंड पाइप के अंदर से कुछ मेटल की जैसे साउंड आ रहा है, आवाज़ कर रहा है। गाड़ी गर्म होने के बाद ही आवाज़ करता है, कोल्ड बाइक में आवाज़ नहीं आ रहा है। तो चलिए इसका साइलेंसर खोल के देखते हैं कि इसमें क्या दिक्कत है। मेरे वेल्डिंग वाले से बात हो चुकी है, वो उसने बताया कि साइलेंसर आप खोल के लाओ, फिर देखते हैं इसके अंदर क्या इशू है। तो आपकी भी बाइक में इस तरीके का प्रॉब्लम है तो आप ये वीडियो ज़रूर देखें, ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल ही रहेगा। तो चलिए इसका साइलेंसर वगैरह उसकी शॉप पे जाके खोल लेते हैं और वहाँ देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम था। तो जानने के लिए बने रहे मेरे चैनल बुलेट मॉडिफिकेशन बाय मिस्टर शैलेश पे। तो चलिए अब इसे खोल के वहाँ पर देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो ये साइलेंसर खोल दिया है उन्होंने और ये कह रहे कि इनके पाइप के अंदर और एक पाइप आता है जो अंदर से लूज़ हो जाता है और यहाँ पे कुछ जॉइंट में से वीक हो जाता है। तो ये यहाँ पर देख सकते हो आप, इस तरीके से इस पाइप को यहाँ पर हथौड़ी जो रोड मदद के ठोक के दबा रहे हैं। और मैंने बोला है कि सारे पीछे के पार्ट पे इस तरीके से हम हथौड़ी और उसकी मदद से पाइप दबाएंगे और उस पर हम वेल्डिंग कर देंगे। तो चलिए अभी ये हमने वेल्ड कैसे करते हैं। तो देख सकते हो ये वेल्डिंग हो चुका है हमारा पाइप। आप देख सकते हो इन्होंने 3-4 जगह से वेल्डिंग किया हुआ है, अंदर वाले पाइप को और बाहर के पाइप को साथ में मिलाकर वेल्डिंग कर दिया। और जहाँ ये जो ऊपर वाला फिल्टर लगता है वहाँ पर ये हमारे बोल्ट कवर का कुछ टूट गया था, तो इसे हम ये पाइप निकाल रहे हैं ग्राइंडिंग करके और इसे वेल्डिंग करके इन्हें बाहर निकालते हैं। तो ये देखिए किस हिसाब से इसे निकालते हैं बोल्ट को बाहर। चलिए तो ये हमारा वेल्डिंग हो चुका है फाइनली। अब हम इस बुलेट में BS6 में लगाएंगे ये परफेक्ट ऑटो वेल्डिंग वर्क, जो सूरत में है, गुजरात में आएगा। तो उन्होंने वेल्डिंग कर दिया है। अब ये BS6 मॉडल में मैं फ़िट कर लेता हूँ, उसके बाद देखते हैं कि साइलेंसर पाइप में से जो आवाज़ आ रहा था वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो चलो इसे फिट करता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली मैंने फ़िट करके 5 किलोमीटर का राउंड मार लिया है और इसके साइलेंसर में से अभी मेटल की आवाज़ नहीं आ रही है, तो इसका बैंड पाइप ही अंदर से लूज़ था। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल।